क्या आपको याद है अब है अपने स्कूल की पुरानी यादें और अपना गुजरा हुआ पुराना और अपने पुराने दोस्त दो, अगर नहीं तो आज में आप, तो, आप तो। ये सब कुछ सब याद दिलवाने जा रहे हैं पाकिस्तान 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 सच बताऊं तो मेरी खुद की आंखें नम हो चुकी हैं ये पुराना याद करके देख सकते हैं बहुत बड़ा और बहुत खूबसूरत गेट है हमारे स्कूल का जब मैं था यहाँ पे तब तो ये गेट भी नहीं था क्योंकि ये हमारे दौर में नहीं था अब ये देखें कितना प्यारा पौधा है फूल है और फ्रेंड्स ये देखें अभी तक ये सो रहा है इसको नहीं पता कि सुबह हो चुकी है हेलो असलकुम वेलकम टू बैक एंड अदर विलॉक गुड मॉर्निंग माई फ्रेंड्स आज मैं जाने लगा हूँ बच्चों के स्कूल और अपने पुराने स्कूल में इनको छोड़ना भी है और आज आपको मैं स्कूल का विज़िट करवाने लगा हूँ आपको अपना स्कूल दिखाता हूँ और बच्चों का स्कूल भी चलें आ जाए और मेरे साथ जा रहा है समर साइम बिस्मा और ये दो साइम के दोस्त हैं और अभी हम घर से निकल रहे हैं और आपको सारा टोटल डिटेल के साथ आज दिखाएंगे कि कौन सा स्कूल है कहाँ पढ़ते हैं हम मैं तो अब छोड़ चुका हूँ लेकिन अब बच्चे जहाँ पढ़ते हैं वो आपको दिखाते हैं तो हमारे साथ रहें प्लीज़ और अभी साथ में और भी बच्चे शामिल हो चुके हैं हमारे रिश्तेदार ही हैं और जो गर्ल्स स्कूल है वो हमारे गांव के बिल्कुल नज़दीक है यहाँ पास में ही है तो ये बिस्मा और उसकी फ्रेंड और ये छोटी फ्रेंड ये स्कूल में चले जाएंगे गर्ल्स स्कूल में और जो बॉयज़ स्कूल है वो थोड़ा सा आगे है तो वहाँ भी चलते हैं अभी हम गर्ल्स स्कूल के पास ही हैं और ये रहा तालाब हमारे गांव का बहुत बड़ा तालाब है ये और इधर सामने ही स्कूल है वो वाला अभी हम पहुंचने वाले हैं बस और बिस्मा भी रेडी है स्कूल में दाखिल होने के लिए और इसके फ्रेंड्स भी जी बेटा और ये है बिस्मा का स्कूल बिस्मा जाने लगी है वो जा रही है बिमा चलें ठीक है अल्लाह हाफिज़ माशाल्लाह ये है बस्मा का स्कूल बहुत ही ख़ूबसूरत स्कूल है इसमें पौधे फूल भी लगे हुए हैं और काफ़ी सारे माशाल्लाह कमरे भी हैं अभी इनकी टीचर नहीं आए और अभी चंद मिनट में वो आ जाएंगे और यहाँ पे कुछ बच्चे आ चुके हैं अपने अपने कमरों में हैं और ये बहुत प्यारा सा स्कूल है आप देख सकते हैं फूल हैं पौधे हैं और चारदीवारी है माशाल्लाह और बहुत खूबसूरत और बड़ा सा गेट भी है सो so फ्रेंड्स ये हैं सब इसमा की फ्रेंड्स कुछ इसके साथ हैं और कुछ अभी तक स्कूल में आई नहीं और अब चलते हैं साइम के स्कूल में अपना घर रखना अफिज़ समर इधर आओ समर इधर आओ ये है गर्ल्स स्कूल ये हमारे गांव के बहुत ही पास है करीब है और इसके आगे जो है वो है साइम का वहाँ भी चलते हैं जो के स्कूल को रास्ता जाता है ना ये बहुत खतरनाक बहुत डेंजरस रास्ता है ये अभी आपने देखा कि एक बच्चा गिर भी गया है इसकी वजह भी आप मैं बताऊंगा कि ये खतरनाक क्यों है और बच्चे इस रास्ते से क्यों जाते हैं वो भी आपको तो आगे चल के बताता हूँ और दिखाता हूँ की असल मामला क्या है ये आप देख सकते हैं कितना अजीब वरीब रास्ता है जहाँ से ये सब बच्चे गुजर के जाते हैं और ये साथ में घर हैं और इधर तालाब भी एक और भी तालाब है ये वाला इसके साथ दूसरा तालाब आपको मैंने दिखाया कि वो इससे बहुत बड़ा है और ये छोटा सा रास्ता है जहाँ से हम जा रहे हैं और ज़्यादातर बच्चे इधर से गुजर के जाते हैं और यहाँ पे झाड़ियाँ भी हैं आपको भी दिखाता हूँ ये सामने आप देख सकते हैं कितनी है और यहाँ से अकेला जाना मुनासिब नहीं होता और आपको पता है आजकल बच्चों का जो मामला चल रहा है बच्चे पकड़ने वाला सीन तो इस वजह से ज़्यादातर जो है ना बच्चों के वालदान वो खुद ही छोड़ने आते हैं और मैं भी डेली अपने बच्चों को खुद ही छोड़ता हूँ सब बस्मा को ख़ास तौर पर मैं खुद छोड़ने आता हूँ हर रोज़ और ये रास्ता बहुत अच्छा है यहाँ से थोड़ा सा बहुत प्यारा रास्ता है आगे चल के आपको बताता हूँ इसकी वजह कि ये शॉर्टकट आने का क्या हिसाब है शॉर्टकट रास्ते से क्यों आते हैं बच्चे अभी हम आ चुके हैं रेलवे ट्रैक के पास और यहाँ से क्रॉस हो के आगे हमने स्कूल में जाना है और अब मैं आपको बताता हूँ शॉर्टकट रास्ते की क्या वजह है ये आप देख सकते हैं ये जो मैंने आपको पहले दिखाया था ना बड़ा तालाब सामने वाला ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हो चुका है इसका पानी बाहर निकल चुका है और ये साथ में जो आपको दीवारें नज़र आ रही हैं ये गर्ल्स जो स्कूल है जहाँ से हम गुजर के आए हैं ये उस स्कूल की दीवारें हैं और ये पानी यहाँ तक पहुँच चुका है और इसकी स्कूल की दीवारों को भी खतरा है और इसके कमरे जो हैं वो उनको भी अभी बहुत ज़्यादा ख़तरा है और पहले यहाँ से रास्ता था आने का यहाँ से बिल्कुल सामने सड़क बनी हुई थी जो अब बंद हो चुकी है इस पानी की वजह से तो इसलिए अब यहाँ से आते हैं बच्चे ये सामने दरख्त आपको नज़र आ रहे होंगे इनमें से गुज़र के और वहाँ सामने एक सड़क है जो यूँ गुज़र के बहुत आगे जा के वहाँ से गुज़र के स्कूल में जाती है तो ज़्यादातर बच्चे इसी साइड से आते हैं ताकि उनको ज़्यादा सफ़र ना करना पड़े लेकिन वो इस जैसा भी रास्ता है यहाँ से गुज़र के इधर आते हैं और इस तालाब की वजह से बहुत ज़्यादा जो है ना तबाही हो चुकी है और ये आसपास जितने भी घर हैं उनको सब को ख़तरा है इसका और फ्रेंड्स ये है रेलवे ट्रैक हमारे गाँव के पास से गुज़रती है और एक साइड से ये गुज़रती है और दूसरी साइड से जो रोड है ना ट्रैफिक वाला वो रोड गुज़रता है और इस साइड से ये ट्रेन है यहाँ से ट्रेन डेली गुजरती है आप पहले तो ज़्यादातर दो या तीन बार गुजरती थी लेकिन अब जो है ना एक दिन में सिर्फ एक बार ही गुजरती है वो भी रात के टाइम रात को तीन बजे तकरीबन और ये रेलवे ट्रैक आप देख सकते हैं ये कराची तक जा रही है मुल्तान इस्लामाबाद पता नहीं कहाँ कहाँ जा रही है बहुत दूर दूर तक जाती है और यहाँ से आ रही है और ये तालाब की आपको सूरत हाल में बता चुका हूँ अब मैं आपको बच्चों का स्कूल दिखाता हूँ कि वो कहाँ पर है वो सामने आपको एक दीवार नज़र आ रही होगी वो हमारे स्कूल की है जिसमें मैं भी पढ़ता रहा हूँ और मेरे बच्चे भी अब वहाँ पढ़ते हैं और हमारे गांव के जितने भी बच्चे हैं वो यहाँ गवर्नमेंट के स्कूल प्राइमरी में पढ़ते हैं और इसका भी रास्ता आपको दिखाएंगे और अभी मेरे साथ काफ़ी सारे लड़के आ चुके हैं बच्चे जिन्होंने स्कूल जाना है ये सब बच्चे साइम के दोस्त और साइम के हानी हैं और ये अभी जा रहे हैं मेरे साथ स्कूल और ये अकेले आए हैं और मुझे देख के मेरे साथ जो है ना वो जा रहे हैं क्योंकि आगे भी रास्ता थोड़ा सा ख़तरनाक है इसलिए ये मेरे साथ ही जाने लगे हैं और आगे की सूरत आपको पहुँच के बताते हैं आज मैं इस कराम से भी मिलूँगा और बात वगैरह भी करेंगे और आपको अपनी लाइफ के बारे में बताऊँगा कि स्कूल में मेरी लाइफ कैसी गुजरी है और ये स्कूल मेरे लिए कितना अच्छा लकी साबित हुआ है आपको अभी चल के बताते हैं तो ये छोटा सा रास्ता है इसको पंजाबी में बन्ना कहते हैं उर्दू और इंग्लिश में मुझे नहीं मालूम कि इसको क्या बोलते हैं और ये छोटे से रास्ते से गुजर के हम आगे स्कूल में जा रहे हैं और ये जितने भी बच्चे हैं इसी रास्ते से डेली गुजर के जाते हैं और ये कमांड है और ये छोटी मोटी फसलें इधर भी हैं और ये तो बड़ी फसल आपको नज़र आ रही है कमांड है इसको कहते हैं अब ये बच्चे जा रहे हैं कुछ मेरे पीछे हैं वो भी आपको दिखाता हूँ जो मेरे पीछे बच्चे आ रहे हैं साइम और समर भी पीछे पीछे है मेरे और कुछ और बच्चे भी हैं जो साइम है उसने तो स्कूल पढ़ना होता है लेकिन जो समर है उसने ज़िद करनी होती है कि मैंने साथ जाना है और हर कीमत पे हर सूरत पे जाना है ये मैं जहाँ भी जाऊँ ये मेरे साथ जाने को रेडी हो जाता है अभी मैं सुबह सुबह उठाऊँ रेडी हुआ हूँ बाकी बच्चे भी रेडी हुए हैं स्कूल जाने के लिए और ये बिल्कुल रेडी हुए बगैर ही निकल पड़ता है आप इसकी कंडीशन देखें कहाँ पे है सामने लेकर आओ इसे समार इधर आओ आप इसकी सूरत देखना सूरत हाल देखो इसकी ये देखो इसने ना कपड़े बदले ना कंगी की है कुछ भी नहीं किया और ये साथ निकल आया और इसको ज़ुकाम अभी तक है और जिस दिन इसने ज़िद की थी ना कल के मैंने नहाना है वो ट्यूबेल पे तो ये उस टाइम नहा के घर आया था मेरा मना करने के बावजूद मैंने आपको वीडियो इसलिए इसलिए नहीं दिखाई थी क्योंकि ये बिल्कुल कपड़ों के बगैर नहा रहा था और ये ऐसे ही नहाता है अभी तक आगे आपको बताते हैं स्कूल की कंडीशन स्टार्ट होता है हमारा गवर्नमेंट का स्कूल ये सारी चार दीवारी माशाल्लाह और आगे की सूरत आपको बताता हूँ चलें भाई आगे ये सब बच्चे अभी स्कूल में दाखिल होने वाले हैं और ये एक चार दीवारी इधर से मतलब कि ये एक दीवार है और दूसरी उस साइड से है और ये सब बच्चे अभी स्कूल में दाखिल होने वाले हैं सो so फैनली हम स्कूल में दाखिल होने वाले हैं और एक बच्चा इधर बैठा है ये पता नहीं क्यों ऊपर चढ़ गया क्यों चढ़े ऊपर चलो नीचे उतरो और ये एक छोटा गेट है जो शॉर्टकट रास्ते की वजह से बनाया गया है और अभी तक जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करे कमेंट भेजे और लाइक भी ज़रूर करे और अभी हम दाखिल होने वाले हैं स्कूल में और ये है मेरा स्कूल जहाँ पे मैं पढ़ता रहा हूँ और मैंने पाँच तक तलीम हासिल की है और अब मैं आपको अपने कमरे में ले जाता हूँ जहाँ पे मैंने पाँच तक तलीम हासिल की है यहाँ भी बैठ के पढ़ते थे और इस कमरे के अंदर भी तो अभी चलते हैं कमरे की तरफ और फ्रेंड्स स्कूल में आने से मेरी ख़ुद की ये जो है ना यादें ताज़ा हो गई हैं स्कूल में मैंने बहुत अच्छा वक्त गुज़ारा है और यहाँ पे हम भी बहुत सारे फ्रेंड्स एक साथ पढ़ते थे बहुत मज़ा आता था और यहाँ भी जहाँ अभी मैं मौजूद हूँ इस टाइम यहाँ पे मैं यहाँ पे हम बैठ के पढ़ा करते थे और वो सामने हमारा कमरा है जब मौसम ख़राब होता था या गर्मी होती थी तो हम उस कमरे में जा के पढ़ते थे वरना यहाँ बैठ के और उन जो जितने भी मेरे इसाम थे उनमें से अब यहाँ कोई भी नहीं है कुछ रिटायर हो चुके हैं और कुछ का तबादला हो चुका है और तकरीबन एक या दो अल्लाह ताला को प्यारे हो चुके हैं अल्लाह पाक उनको जन्नत में आला मकाम अता फरमाए ये सब बच्चे बार बार मेरी तरफ़ आ रहे हैं पता नहीं इनको क्या हो चुका है पूछता हूँ इनसे हमने एक एक और इनके सासदा कराम आ चुके हैं दफ्तर में उनसे बात करते हैं तो ये देखें कि बच्चे बेंच वगैरह उठा रहे हैं इनके वक्त में तो बेंच आ चुके हैं लेकिन हमारे वक्त में ये सब कुछ नहीं था हमारे वक्त में सिर्फ और सिर्फ़ वो टाट थे जो ज़मीन पे बिछा के वहाँ पे बैठते हैं और स्कूल में बहुत खूबसूरत पौधे लग चुके हैं फूल लग चुके हैं और यहाँ पे दरख्त भी बहुत ज़्यादा लग चुके हैं और कमरे भी एक्स्ट्रा बन चुके हैं और मस्जिद भी बन चुकी है तो माशाल्लाह अब यहाँ पे बहुत ज़्यादा तरक्की हो चुकी है और हमारा जब हमारा वक्त था तब ये सब कुछ नहीं था अलहमदल माशा बहुत तरक्की होगी यहाँ पर सो फ्रेंड्स अब चलते हैं उस्ताद साहब के पास और दफ्तर का माहौल भी आपको दिखाते हैं और उस्ताद से भी मिलवाते हैं चले मेरे साथ और ये हैं हमारे उस्ताद साहब कमर जमान साहब बुटा। अस्सलाम वालेकुम सर जी और ये है दफ्तर हमारे स्कूल का माशाल्लाह बहुत ही प्यारा बहुत आला और बहुत ख़ूबसूरत दफ्तर है ये आप देख सकते हैं आओ। और अभी इसम्बली का टाइम हो चुका है सब इसम्बली में जमा हो रहे हैं और मैं भी चलता हूँ और आपको दिखाते हैं इसम्बली का क्या माहौल है ये देखें बच्चे अपनी लाइनें सीधी कर रही हैं प्रे प्रे के लिए بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لا, لا إله إلا الله لا, لا إله إلا الله محمد رسول الله حسبي ربي جلال الله ما في قلبي غير نور محمد صلى الله

ला, ला मेरे नबी के गुलाम का जुतबा बड़ा है शान बड़ी मेरे नबी के ग़ुलाम का जुतबा बड़ा है शान बड़ी चाहे ऊँ से आज़म हर या हो दाता हजवेरी याद नहीं तुम्हें वो मंजर खा जाए हो जाएगा न वला हक को पढ़ रहा है ला इलाहा इल्लल्ला ला इलाहा मोहम्मद रसूलुल्लाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह बहुत खूबसूरत नद पढ़ी बच्चे ने और आपने भी सुना भी देखा भी अभी कंपटीशन स्टार्ट होने वाला है और सब सुनते हैं Masha Prego, sí, eh? sí. फ्रेंड्स प्रे हो चुकी है मुकम्मल और ये बच्चे अभी अपनी अपनी क्लासों में जाने लगे हैं पाकिस्तान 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 और ये देखें माशाल्लाह कितना खूबसूरत और कितने दिल लगी से ये लोग पढ़ते हैं बच्चे सारे माशाल्लाह इनकी दिल लगी देखें कितनी मोहब्बत है पाकिस्तान से अब ये वन बाय वन अपनी अपनी क्लासों में जा रहे हैं सच बताऊँ तो मेरी खुद की आंखें नम हो चुकी हैं ये पुराना याद करके मैं आपको नहीं बता सकता अपनी फीलिंग दिल से फीलिंग को कंट्रोल करना पड़ा फ्रेंड्स क्योंकि यहाँ पे मैं ख़ुद पढ़ा हूँ और मुझे तो आज खुद भी रोना आ रहा था कि वो वक्त बहुत कीमती था जो हम सब ने गवाया है और हमें बिल्कुल भी जो है ना स्कूल का वक्त गवाना नहीं चाहिए पढ़ना चाहिए दिल लगा के और मुझे वो वक्त बहुत याद आ रहा है कि मैंने गलती की थी अपना स्कूल छोड़ के अभी माशाल्लाह या कुरान मजीद भी पढ़ने लगे हैं मैं आपको दिखाता हूँ करीब जाके